और अब ले चलो सब्सक्राइब कीजिए। इधर देखो, इधर क्या ये गाय की गाड़ी ओए समुद्र में गिर गया। ओह ये क्या है? पानी आ गया। ओ ये क्या है? और गाय की गाड़ी को ले चलो। पानी आ रहा है। ऑटो हाँ ओटा है। और ये क्या है? टैंक। और ये ट्रेन का डिब्बा। सब्सक्राइब कीजिए वीडियो को। और ये क्या है? ट्रेन। चुप। चल रही है ट्रेन चल रही है। माल लेके आ गई ट्रेन।